हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एसएससी स्पार्क पर। और आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि आरआरबी एनटीपीसी की आपकी टाइपिंग है आज से 3 दिन बाद, यानी कि ठीक 12 तारीख को। और इस वीडियो को बनाने का मेन पर्पज़ मेरा ये है कि कुछ फ्रेंड्स या स्टूडेंट्स कह लो कि ऐसे हैं जो बार बार भटक रहे हैं, उनको ये समझ नहीं आ रहा कि यार टाइपिंग में क्या आएगा और क्या नहीं, वहाँ पर कैसे टाइपिंग करनी होगी। तो कैसे कैसे कुछ बच्चों को तो यही नहीं पता कि हाईलाइट कीवर्ड होंगे, ऑटो स्क्रॉल कैसे होगा। तो इस वीडियो के अंदर सब कुछ जो क्वेरी है आपके मन में जो भी डाउट्स है वो क्लियर कर दूंगा एकदम। बस कंडीशन ये है कि आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो भाई सबसे पहले तो आप सभी को बेस्ट ऑफ लक, जिनका भी 12 तारीख को टाइपिंग का टेस्ट है। तो टाइपिंग में देखिए क्या होता है कि आपका सबसे पहले मैं आपको इसका बता दूँ कि किस टाइप से आएगा। सबसे पहले आपको 1 मिनट का टाइम दिया जाएगा वार्म अप के लिए, और फिर 30 सेकंड का आपको रेस्ट दिया जाएगा। और उसके बाद जो आपका है एक्चुअल जो आपकी 10 मिनट की टाइपिंग है वो स्टार्ट हो जाएगी। तो जो इंग्लिश में टाइपिंग करेंगे उनके लिए आपका 30 वर्ड पर मिनट की स्पीड, और जो हिंदी में करेंगे उनके लिए 25 वर्ड पर मिनट की स्पीड। तो जो नोटिस है उसके अंदर क्या दिया है, नोटिस के अंदर क्लियरली मेंशन है कि आपको 300 शब्द 10 मिनट के अंदर टाइप करने हैं। अगर आप 300 शब्द या 10 मिनट के अंदर हिंदी वाले 250 शब्द नहीं टाइप कर पाए तो आपको डिस्क्वालीफाई कर दी जाओगे, आपका वो चेक ही नहीं होगा। ऐसा मैं नहीं बोल रहा, ऐसा आपके नोटिस में गिवन है। तो आप नोटिस को अच्छे से एक बार पढ़ लेना, ठीक है भाई। तो ये तो हो गया ये। अब देखें तो 300 और उसके अंदर एक चीज़ और लिखी गई है कि जैसा ही आपका मान लें 10 मिनट से पहले आपने 300 वर्ड कर दिए तो उन 300 वर्ड को आप दोबारा से फिर उसी पैराग्राफ को टाइप कर सकते हैं अपनी स्पीड बढ़ाने के लिए। यानी कि आप सपोज करो आपने 10 मिनट में 400 वर्ड टाइप कर दिए, तो अब आपकी जो एरर परसेंट है वो इन्होंने 5% का रिलैक्सेशन दिया हुआ है। तो वो कैसे काउंट होगी? अगर आपने 300 शब्द किए हैं 10 मिनट में तो 300 पे 5% देंगे, यानी कि 5 से 15 आपकी जो मिस्टेक होंगी वो माफ हो जाएगी, ठीक है। एक तो ये, अगर मान सपोज करो आपने 400 वर्ड कर दिए, उसका बेनिफिट ये है कि आपको जैसा आपने एंड में आ गए ना पैराग्राफ पे टाइप करते करते, तो फिर आप दोबारा से स्टार्टिंग से पैराग्राफ को टाइप करो, जिससे कि आपके वर्ड एक्स्ट्रा चले जाए और आपकी स्पीड उससे बढ़ जाएगी। यानी कि अगर आपने 10 मिनट में 400 वर्ड टाइप करते तो सीधी सीधी आपकी स्पीड 40 वर्ड पर मिनट की होगी। तो अब देखो फॉर एग्जाम्पल मान लें आपने 400 वर्ड टाइप किए तो 5% माफ कर दिया, यानी कि 20 शब्द आपके माफ हो गए, तो आपके बचे 380, यानी कि आपकी स्पीड फिलहाल भी है 38 वर्ड पर मिनट, 38 वर्ड पर मिनट हो गई। तो अब देखिए मान लिया आपने मिस्टेक 25 कर दी, ठीक है। तो वो क्या करेंगे कि 5% तो 400 में से 20 वर्ड माफ हो गए, तो बचे जो 5 और 25 कर दी ना आपने मिस्टेक, मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर समझा रहा हूँ। तो बचे जो 5 वर्ड होंगे तो उनका क्या करेंगे, वो उन 5 का जो 5 मिस्टेक होगी आपकी उनका वो जोड़ेंगे 10 गुना, यानी कि 5×50। अब इन जो 380 बचे हैं आपके, अब आप इनके 50 वर्ड आपके साफ हो जाएंगे, तो आपकी स्पीड बचेगी 33 वर्ड पर मिनट की, ठीक है। तो इस टाइप से काउंट करेंगे। तो ये तो होगा कैलकुलेशन का, इनका मिस्टेक काउंट करने का तरीका, ठीक है। तो सीधी सी बात है, जिस बंदे की स्पीड ज़्यादा होगी और एक्यूरेसी अच्छी होगी तो वो आराम से टाइपिंग क्वालिफाई कर जाएगा। पहली तो बात हो गई ये, नोटिस की तो बात थी। नोटिस में क्लियर लिखा हुआ है कि 300 तो करने ही करने हैं 10 मिनट के अंदर। अगर आप 10 मिनट के अंदर 300 वर्ड नहीं करोगे तो क्लियरली जो है डिस्क्वालीफाई कर दी जाओगे, ऐसा नोटिस के अंदर गिवन है। तो दूसरी बात है कि बच्चों के अंदर ये डाउट है कि हाईलाइट होगा, ऑटो स्क्रॉल होगा तो कैसे होगा। तो आपको क्लियर कट बात बता दो, कोई हाईलाइट वहाँ पर नहीं होगा, क्योंकि हाईलाइट होता ही नहीं है, ना पहले हुआ कभी। और मैंने CHSL की टाइपिंग दी थी तो मुझे वहाँ पर हाईलाइट देखने को नहीं मिला था, तो हाईलाइट तो नहीं होगा। और रही बात स्क्रॉल, ऑटो स्क्रॉल की, तो आपको स्क्रॉल करना वहाँ पर पड़ेगा, तो शायद 2 बार स्क्रॉल करना पड़ेगा आपको, फिर आपका पैराग्राफ कंप्लीट हो जाएगा। बाकी वो आपको जैसा टाइम बचेगा कि है नहीं खाली बैठे तो आप उस पैराग्राफ को दोबारा टाइप करो, जिससे कि आपकी स्पीड एनहांस हो जाए। तो एक चीज़ तो ये। दूसरी चीज़ हो गई, अब आपकी ऑटो स्क्रॉल बता दिया मैंने, हाईलाइट। अब बात करता हूँ फुल मिस्टेक और हाफ मिस्टेक क्या है। तो फुल मिस्टेक ये है कि अगर आपने मान लिया पैराग्राफ आया, पैराग्राफ में से कोई वर्ड आपने छोड़ दिया, ठीक है, तो फुल मिस्टेक में काउंट हो गया। या आपने ऐसा किया 2-3 वर्ड लगातार छोड़ दिए तो वो भी फुल मिस्टेक में काउंट होगी, ठीक है भाई। और फुल मिस्टेक में क्या होगा, मान लिया कोई आपका एक चीज़ और है इसमें कि 5 कैरेक्टर का एक वर्ड माना गया, यानी कि 5 जो आपकी कैरेक्टर है ना उनका मिलाकर एक वर्ड आपका काउंट होगा। तो मान लो आपने क्या किया कि कोई वर्ड है
जैसे कि आप मान लो एप्पल है, एप्पल में से आपने ए को क्या कर दिया, आगे कर दिया, और बी को उसके आगे कर दिया, और ए को पी के बीच में कर दिया, तो वो अभी आपकी फुल मिस्टेक में काउंट होगी। तो अब आप सोच रहे हो कि सारी तो फुल मिस्टेक में काउंट कर ली, तो हाफ मिस्टेक क्या है? तो देखिए हाफ मिस्टेक का भी मैं बता दूं आपको। अगर आपने स्पेस में कोई एरर किया, मान लें स्पेस आना था बीच में, आपने स्पेस नहीं दिया, तो आपकी हाफ मिस्टेक में काउंट होगी। दूसरी बात, जो पंक्चुएशन मार्क्स होते हैं, जैसे कि क्वेश्चन मार्क्स, आपकी डेसिमल हो गया, आपका जो सेमी कॉलम, ये चीज़ें अगर आपने छोड़ दी तो ये आपकी हाफ मिस्टेक में काउंट होगी। और एक मेन बात और, एक हाफ मिस्टेक में काउंट क्या होगा, जैसे कि कोई मतलब दो वर्ड लिखे हैं जैसे कि आई और हो, तो अगर आपने उसको मतलब चेंज कर दिया, इंटरचेंज आपस में, यानी कि आई की जगह होप लिख दिया और होप की जगह आई लिख दिया, तो वो आपका हाफ मिस्टेक में काउंट होगा। तो ये जो आपका पहला नोटिस आया है, मतलब 2013 में शायद नोटिस था, उसमें ये बातें क्लियरली दे रखी थी रेलवे ने, तो उस बेस पे मैं आपको बता रहा हूँ। और बाकी आपको टाइपिंग में जाकर क्या करना है, टाइपिंग में जाकर ये करना है कि आपको सबसे पहले, मान लिया आपका 3rd शिफ्ट में पेपर है, क्योंकि मैंने सुना है 4 शिफ्ट में इसका एग्जाम हुआ 12 तारीख को, तो आप एक काम करो, अगर आपका 3rd शिफ्ट में है तो आप अपनी शिफ्ट से एक शिफ्ट पहले ही पहुँच जाओ, या सुबह ही चले जाओ, आपको खाली तो ही क्या करना, कुछ भी नहीं। तो जो बच्चे निकलेंगे वहाँ से टाइपिंग देकर, आप उनसे पता करो कि भाई कैसे आया, फोटो स्क्रॉल कैसे आया, वहाँ पे क्या करना हुआ, तो थोड़े से डाउट आपके क्लियर हो जाए। बाकी उनसे कुछ नहीं पूछना, सिर्फ ना तो ये पूछना कि कैसा आ रहा है टाइपिंग में, ये वो कुछ ना पूछो, सिर्फ ये पूछो कि भाई हाईलाइट था या नहीं था, फोटो स्क्रॉल था या नहीं था, और मतलब जो कितनी बार स्क्रॉल करना, ये डाउट आप क्लियर कर लेना, इससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा वहाँ पर। ठीक है भाई, तो मैं तो ये सजेस्ट करूँगा। और दूसरी चीज़ क्या है कि आप अब उन बच्चों के लिए जिनकी स्पीड अभी मतलब 3 दिन का टाइम है और सोच रहे हैं कि 2-3 वर्ड पर मिनट मेरी स्पीड बढ़ जाए, तो उनके लिए बेस्ट टिप्स क्या है, सबसे पहले आपको नोटपैड या MS वर्ड पर टाइप क्या करना है, ए से लेकर जेड तक, अगली लाइन में जेड से लेकर ए तक, ठीक है, ये आपको बार बार टाइप करना है। और दूसरा, जो अब मैं सेंटेंस बोल रहा हूँ उसको अपनी कॉपी पर नोट डाउन कर लो, ये आपको बार बार करना है, बार बार करना है, बार बार करना है। क्योंकि बार बार मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इसमें टोटल आपके अल्फ़ाबेट A to Z आ जाएंगे। पहले आपको A से लेकर Z तक टाइप करनी है पहली लाइन, दूसरी लाइन Z से A तक, इस टाइप से कर लो 4-5 मिनट। उसके बाद इस सेंटेंस और प्रैक्टिस करो, द क्विक ब्राउन फॉक्स जंप्स अपॉन राइट ओवर अ लेजी डॉग, द क्विक ब्राउन फॉक्स जंप्स अपॉन राइट ओवर अ लेजी डॉग। इसको बार बार टाइप करो, मतलब जैसे कि आपको इससे क्या होगा कि आपको मतलब अच्छे से आपका कीबोर्ड जो है आपके लर्न हो जाएगा और आपकी स्पीड भी इससे बढ़ जाएगी। प्रैक्टिस सेट लगाते रहो, साथ में जो मैंने अभी ये बताया आप इसको करो, और मुझे पूरा विश्वास है क्योंकि भाई मेरी भी ऐसे ही स्पीड बढ़ी थी और आपकी भी बढ़ेगी और आपको बेहतरीन रिजल्ट टाइपिंग सेंटर में जाकर देखने को मिलेगा। ठीक है भाई, तो ये करो आप। मैंने आपको हाफ मिस्टेक, फुल मिस्टेक, हाईलाइट होगा नहीं, ऑटो स्क्रोल के बारे में बता दिया और आपको टाइपिंग की टाइमिंग बता दी। ठीक है भाई, और आपका क्या टिप्स थे वो बता दिया मैंने आपको कैसे करना है। तो मेरे हिसाब से अब आपकी सारी डाउट्स जो हैं इस वीडियो के अंदर क्लियर हो गए होंगे। अगर अब भी कोई कमी रह गई है, आपको कोई चीज़ नहीं समझ आई, तो 3 दिन का टाइम है, कमेंट में जाके अपना क्वेश्चन पुट करो, आंसर मैं उसका दूंगा। ठीक है, और सबसे बड़ी बात आपको क्या करना है कि जो भी बंदा इस वीडियो को देखे तो प्लीज़ भाई इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दे उन बच्चों के लिए जिनके मन में डाउट्स हैं और क्लियर हो, तो बेझिझक उनके मन में वहाँ पर मतलब कोई भी मतलब ऐसा डिमोटिवेशन या नेगेटिव फीलिंग नहीं आनी चाहिए। तो सभी अपना एक मन लगा के अच्छे से टाइपिंग दे और मेरी बेस्ट विशेष आपके साथ है, आपका डेफिनेटली टाइपिंग क्लियर होगी। इस घबराने वाली बात बिल्कुल है नहीं, टाइपिंग ऐसे देनी है जैसा अपने घर में बैठ कर हम दे रहे हैं, तो ऐसे ही देके आ जानी है, कोई दिक्कत इसमें है नहीं। तो जो भी बच्चे मतलब इसको अच्छी लगी वीडियो, और भाई जो जिससे कुछ तो बच्चों की मतलब हेल्प हो जाए, आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो, बस मैं इतना कह रहा हूँ। और जिसने चैनल नहीं सब्सक्राइब किया भाई वो चैनल सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि देखिए अच्छी चीज़ें मैं इस चैनल के अंदर लेके आता हूँ, जो बच्चे फेस करते हैं उनको मैं सॉल्व करने की कोशिश करता हूँ। और आप सभी का अगर मतलब ऐसे ही प्यार बना रहा
तो मैं ऐसी वीडियो लेके